हाँ जी। अब मौसम बदल रहे हैं, बच्चों को सर्दी खांसी कफ बहुत होने वाली है और आप लोग एंटीबायोटिक देना शुरू कर देंगे। मत दीजिएगा, ये बच्चों को सीधा नुकसान पहुंचाती है। और आज जो मैं आपको एक देसी नुस्खा बता रहा हूँ ना, 2 दिन में सारी सर्दी खांसी खत्म और सारा बलगम बाहर। को क्या करना है, पानी गर्म कीजिएगा, उसमें डाल दिए थोड़ा सा गुड़, उसके अंदर आप डालेंगे फिर बाद में हरी इलायची का पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च और अजवाइन। फिर इसको थोड़ा सा हिलाना, उसके बाद में आप इसमें डालेंगे अदरक का पाउडर और काला नमक। ये पेस्ट तैयार हो जाएगा। अब इस पेस्ट को आधा चम्मच सुबह गर्म पानी के साथ, आधा चम्मच रात को गर्म पानी के साथ बड़े भी इस्तेमाल करें, जिंदगी भर आपके गले में कफ नहीं होगा, खांसी नहीं होगा, सर्दी नहीं होगी।